जय हिंद दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा सीजीएल टीयर 2 की डेट जारी कर दी गई है। अब सबसे ज़्यादा सवाल ये पूछा जा रहा है कि सीजीएल टीयर 2 में टाइपिंग उसी दिन होगी या फिर अलग से होगी। तो इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में हम बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जो टीयर 2 होने वाला है इसमें जो पेपर 1 आपका होगा ये सभी के लिए तो कंपलसरी है, तो आपको पता ही होगा, आपने सिलेबस देखा है। और ये टोटल ये जो सेशन है ये 3 सेक्शन में डिवाइड है। इसका एक सेक्शन आपका ये ऊपर हो गया, एक सेक्शन ये हो गया और एक सेक्शन ये नीचे आपका हो गया। यानी जो सेशन 1 है वो 3 सेक्शन में डिवाइड है, जिसपे आपको पता ही होगा 60 क्वेश्चन आपके यहाँ पे हैं, 30 क्वेश्चन मैथ के, 30 रीजनिंग के, टोटल ये हो गए। उसके बाद सेक्शन 2 जो है, सेक्शन 2 में 45 इंग्लिश के हैं और 25 यहाँ पे आपके जनरल अवेयरनेस के हैं, तो टोटल 70 हो गए। 1 घंटा आपके इसके लिए दिया जाएगा, आपको जानकारी होगी, और 1 घंटा इसके लिए दिया जाएगा। बाकी जो बचता है यहाँ पे सेक्शन थ्री के लिए आपको 15 मिनट का समय दिया जाएगा। तो टोटल मिला के 2 घंटा 15 मिनट का समय आपका पेपर 1 के सेशन 1 के लिए आपको मिलेगा। उसके बाद फिर सेशन 2 होगा पेपर 1 में ही। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये पेपर 1 का ही हिस्सा है। सेशन 2 होगा जो कि सेक्शन 3 का यहाँ पे मॉड्यूल 1 है और इसका मॉड्यूल 2 है। सेक्शन 3 में जो मॉड्यूल 1 है इसमें तो आपके कंप्यूटर के 20 क्वेश्चन होंगे, जो कि 3 नंबर का एक होगा, तो 60 नंबर का आपका ये आपका सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे सेक्शन 3 है। सेक्शन 3 में आपका मॉड्यूल 2 डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट मॉड्यूल है। ऑन 1 डाटा एंट्री टास्क, आपको एक डाटा एंट्री टास्क दिया जाएगा यानी टाइपिंग के लिए। अब ये देखते हैं उसी दिन होगा या अलग होगा, ये आप नीचे आएंगे तो आपको देखने को मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे पेपर 2 जो अप्लाई किया होगा ये उसके लिए है, जेएसओ के लिए, जूनियर स्टेटिकल ऑफिसर। और दोस्तों यहाँ पे देखिए पेपर 1 विल बी कंडक्टेड इन 2 सेशन, जैसे हमने आपको बताया, सेशन 1 सेशन 2 ऑन सेम डे। सेशन 1 और सेशन 2 ऑन सेम डे होगा। अब सेशन 1 कौन सा है हमने आपको भी दिखाया है। देखिए सेशन 1 ये आपका हो गया यहाँ तक का, और सेशन 2 ये सिर्फ आपका डाटा एंट्री ऑपरेटर वाला हो गया। तो ये दोनों आपके सेम डे होने वाले हैं। ये यहाँ पे आप देख लीजिए, मैं थोड़ा सा इसको और हाईलाइट कर देता हूँ। सेशन 1 और सेशन 2 ऑन सेम डे। सेशन 1 विल इंक्लूड कंडक्टिंग सेक्शन 1 सेक्शन 2 एंड मॉड्यूल 1 ऑफ सेक्शन 3, जो कि हमने आपको बताया मॉड्यूल 1 क्या है, सेक्शन 3 का आपका टाइपिंग है, सॉरी कंप्यूटर का क्वेश्चन है। और सेशन 2 विल इंक्लूड द मॉड्यूल सेकेंड ऑफ द सेक्शन 3। मॉड्यूल सेकेंड ऑफ सेक्शन 3 क्या है, ये आपकी टाइपिंग है। यह है मॉड्यूल सेकेंड ऑफ सेक्शन 3 डाटा एंट्री टेस्ट। ये आपका 15 मिनट के लिए अलग से होगा। सेशन 15 मिनट का ये होगा और 2 घंटे 15 मिनट का आपका सेशन 1 होगा। सेशन 1 2 घंटे 15 मिनट का, सेशन 2 आपका 15 मिनट का, यानी टोटल यहाँ पे आपके पास 2.5 घंटे का समय रहेगा। लेकिन यहाँ पे आपको सेपरेट पार्ट के सेपरेट टाइम दिए गए हैं, तो वो आपको ध्यान देना है। और इट विल बी मैंडेटरी फॉर द कैंडिडेट टू क्वालिफाई ऑल द सेक्शन ऑफ द पार्ट 1। पार्ट 1 के आपको सारे सेक्शन को अलग अलग क्वालिफाई करना है। जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे मॉड्यूल 1 यहाँ पे यानी एक सेक्शन आपका ये हो गया और एक सेक्शन ये हो गया और एक सेक्शन ये हो गया। तीनों सेक्शन को आपको अलग अलग क्वालिफाई करना है। अब बात करते हैं तो कंप्यूटर की, तो यहाँ पे मॉड्यूल 1 ऑफ सेक्शन 3 जो कि कंप्यूटर का है पार्ट 1 अर्थात कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट इज मैंडेटरी बट क्वालिफाइंग इन नेचर। मतलब ज़रूरी है लेकिन ये सिर्फ क्वालिफाइंग है, इसके मार्क्स नहीं जुड़ने वाले हैं। हाउएवर while shortlisting the candidate for the post where computer proficiency is prescribed अर्थात असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर यानी INCSS, MEA एंड AFHQ, ये सारे पोस्ट हैं। अब बात करते हैं टाइपिंग वाले की, तो मॉड्यूल 2 ऑफ सेक्शन 3 या पेपर 1 अर्थात डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट, जिसको DEST बोला जाता है। मॉड्यूल 2 ऑफ सेक्शन 3 पेपर 1 विल इंक्लूड कंडक्टिंग ऑफ डाटा एंट्री टेस्ट और ड्यूरेशन ऑफ 15 मिनट के लिए आपको यहाँ पे
देना होगा। और यहाँ पे ये भी दे रहा है ऑन द सेम डे, आपको उसी दिन देना है जिस दिन आपका पेपर होगा। तो ये चीज़ यहाँ पे आपकी क्लियर हो गई होगी। और यहाँ पे 2000 लगभग आपको वर्ड तो आपके कम ही रहेंगे, 2000 आपके यानी कि आपको यहाँ पे प्रेस करके आपको टाइपिंग करनी है। 15 मिनट में आपको, आप इंग्लिश करते हैं तो 35 वर्ड और हिंदी करते हैं तो 30 वर्ड की स्पीड से आपको टाइपिंग करना है। और DEST विल बी मैंडेटरी फॉर ऑल पोस्ट, हाउएवर इट विल बी क्वालिफाइंग इन नेचर, यानी मैंडेटरी सभी के लिए है लेकिन ये क्वालिफाइंग इन नेचर होगा। आशा करते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में टाइपिंग कैसे करेंगे, किस सॉफ्टवेयर पे किया जाएगा, वहाँ पे किस तरह से कराया जाता है, वो सब आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। बैक स्पेस अलाउ है या नहीं है, तो सारा कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो उम्मीद करते हैं आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करिए और चैनल पर नए सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और टाइपिंग आप चालू कर दीजिए, क्योंकि टाइपिंग आपका सेम डेट पर होने वाली है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।